वेलकम टू माई चैनल एम पी एस आवान। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, सत श्री अकाल, हाउ आर यू एवरीवन। टुडे आई गोना शो यू इन इंग्लैंड मीट, हाउ टू सेलिंग मीट, हाउ टू कटिंग, विच वे द सेलिंग अबाउट मीट। सो दोस्तों, आज मैं आपको इंग्लैंड में मीट बेचने का तरीका, मीट काटने का तरीका, कैसे मीट बेचा जाता है यहाँ पे, और अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो अच्छो तो दोस्तों, वहाँ के अच्छे दिखा रहे हैं तो इंग्लैंड में मीट गोश्त किए था कटन किए था विकणन कसाई जो कम। तो दोस्तों, ये यू कैन सी इन माय बैक साइड इज़ अ फार्नम रोड। फार्नम रोड इज़ अ सेकंड हाई स्ट्रीट, दिस इज़ फार्नम रोड। फार्नम रोड इज़ कॉल्ड सेकंड हाई स्ट्रीट इन असलाव। दिस इज़ माई लविंग सिटी असलाव। Now I'm gonna show you the meat shop, Kashmir Halal Butcher on Farnham Road. Now you can see, this is a halal shop. Now I'm gonna show you inside the shop. तो दोस्तों, ये है पाकिस्तानी स्टाइल मीट, इसे कहते हैं हम एशियन स्टाइल मीट। दो किस्म के मीट होते हैं यहाँ पर, एक हलाल मीट, एक नान हलाल। और हलाल मीट मोस्टली हमारे पाकिस्तानी लोगों के अंडर में है। You can see half lamb. This is Mr. Amjad Sahib. They are cutting on a saw machine. Usually we are using in England saw machine. We have a chopper, but mostly we chop the bones on a saw machine. You can see the gentleman, the chop, the cut. Now first I'm gonna show you the chicken, how the chicken come in England. दोस्तों, ये इंग्लैंड का चिकन है। ये स्लाइटर हाउस में ज़िबा होने के बाद इसके पर उतार दिए जाते हैं और इस हालत में ये इंग्लैंड में आता है। So first I'm gonna explain to you, this is chicken legs, this is full chicken, and you can see the drumstick without skin. These all part of chicken. This is chicken breast, boneless, you can see. And also you can see chicken thigh. And this is chicken mince. These are chicken stomach, chicken gizzard, even chicken heart, chicken liver. Now I'm gonna show you the lamb. This is a lamb leg, and this is the lamb shoulder, front leg. ये lamb की टांग है, ये अगली टांग जैसे shoulder कहते हैं, दस्ती। ये chops lamb की, ये chops है, और ये गाय का गोश्त है, beef. This is beef boneless, this is beef mince.
ये दीज आर शीप नाउ यू कैन सी द जेंटलमैन दे आर बकीन Now I'm gonna show you the cold room. Now you can see our big cold room. Friend, you can see this is the lamp, whole lamp. They are slaughter in slaughter house. They're slaughtering the animal. They skin off and clean inside everything, and after they deliver on a shop. And I gonna explain to you the meat about in a UK meat, 100% best meat in the world. I'm explain to you how we say best one. In a slaughterhouse, before when they kill the animal, the slaughter the animal, the English doctor, the health and safety people, the doctor, they're standing over there, they check the animal before the slaughter. After the slaughtering, take it out, skin, remove everything. After then they check it. When they check it, if they found it any type of disease, anything, they remove. They're not giving to permission to sell this meat. After they put stamp on it, you can see these are stamp. Without this stamp, these meat not come out from slaughterhouse. So that's why we say 99.9% best meat in the world, UK. And you can see this one, cow, big pieces, ribs, cow ribs. I love cow meat. And these are the sheep. Basically in a cold country, those toh thande mulk hai, thande mulkon mein jo hai, yahan pe bakre ka gosht nahi becha jata. यहाँ पे दुम्बे का और भेड़ का गोश्त बेचा जाता है क्योंकि ठंडे कंट्री यहाँ पे ये जानवर सरवाइव करते हैं. तो यहाँ का जो मीट है दुनिया का बेस्ट तरीन मीट है, आप कह लें कि आप गारंटेड मीट है, क्योंकि मैंने खुद भी ये काम मैं जानता हूँ. मैं आज आपको मैं आपका अपनी स्किल दिखाऊंगा और ये दुनिया का बेस्ट मीट है. दीज आर द शोल्डर, लैम शोल्डर, दे क्लीन इट बिकॉज टूडे इज सैटरडे, वेरी बिजी. इज अ लैम लेग already clean. These are the chops, but they want to clean. These are lamb feet, you can see. तो दोस्तों ये lamb के पाए हैं. यहाँ automatic इनके बाल जलाए जाते हैं पीछे slaughter house में और clean होके यहाँ पे आते हैं. ये देख सकते हैं आप, ये आपको beef का गोश्त मिलेगा. beef का boneless है, ये गाय का गोश्त boneless. ये बेबी चिकन है, इनको हम लोग बेबी चिकन कहते हैं. छोटे होते हैं 700 ग्राम, 800 ग्राम, बड़ी जल्दी कुक होते हैं. और मोस्टली इन इंग्लैंड में हमारे एशियन लोग काफ़ी पसंद करते हैं बेबी चिकन को. नाउ आई गोना शो यू हाउ टू कट चिकन इन इंग्लैंड.
They are very fast. Now the gentleman very busy and very fast. तो दोस्तों ये है इंग्लैंड में चिकन। ये चिकन ऐसे आता है, अभी मैं आपको काट के दिखाऊंगा। ये स्पेशली वीडियो मैं बना रहा हूँ अपने शहर मिर्को खास के लिए। मिर्को खास में बादशिंगाबाद में जो दुकानें हैं ये उनके लिए हम इंग्लैंड में कैसे चिकन काटते हैं अभी आपको मैं दिखाता हूँ। तो ये देखें आप, ये स्किल आपने पहले कभी नहीं देखी होगी, इसलिए आज आपको मैं अपनी एक अलग से स्किल शो करता हूँ। अब इसकी स्किन ऑफ की जाएगी। ये इसकी स्किन ऑफ कर दी गई है। अब इसे साफ किया जाएगा पहले। तो भाई साहब इसको जोर से काटने के लिए ये जॉइंट से हम लोग काटते हैं। ये देख रहे हैं आप, ये सिर्फ जॉइंट से काटा जा रहा है। इसे चॉपर की कोई ज़रूरत नहीं है, ना हम लोग चॉपर ज़्यादा यूज़ करते हैं चिकन पे। ठीक है, चलो बनी गया, बनी गया। तो दोस्तों ये बन गया बेबी चिकन। ठीक है कैसे काटते हो? अभी मेरा हाथ मत कटाना, मैं कैसे काटता हूं। तो दोस्तों थैंक यू टू वाचिंग माय वीडियो। थैंक यू, माय चैनल नेम इज एमपीएस आवान। सब्सक्राइब माय चैनल इफ यू वांट टू सी मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियो। आई एम ऑलवेज मेकिंग इन्फॉर्मेटिव वीडियो अबाउट मैंगो, अबाउट माय सिटी मिर्को खास एंड माय सिटी इन इंग्लैंड स्लाओ। आई ऑलवेज मेकिंग अ नाइस एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियो। प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक एंड कमेंट। थैंक यू टू वाचिंग। थैंक यू दोस्तों।